बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, कैसे हैं आप सब लोग। उम्मीद है कि सब खैरियत से होंगे और अपने घरों में खुश होंगे। आज मैं आप लोगों के लिए एक बहुत ही ज़बरदस्त रेसिपी लेकर आई हूँ जिसका नाम है चीज़ी चिकन पोटैटो बॉल्स। ये बच्चों की मोस्ट फेवरेट डिश है, मेरे बच्चों को बहुत पसंद है और इंशाल्लाह ये आपके बच्चों को भी बहुत पसंद आएगी। आपके बच्चे बाहर के खानों की फरमाइश करना भूल जाएंगे जब आप ये उनको खिलाएंगे, तो वो इंशाल्लाह इसको बहुत पसंद करेंगे और मज़े से खाएंगे। और आपके खाने की टेंशन भी, जो बच्चों के लिए स्पेशली माएँ परेशान रहती हैं कि आज हम उनको खाने में क्या दें, उनको सब्ज़ियाँ पसंद नहीं होती हैं, तो ये ज़रूर ट्राई कीजिएगा। के लिए तकरीबन मैंने 4 से 5 दरमियाने साइज़ के आलू जो है वो बॉयल किए थे और उनको मैश कर लिया था। यहाँ पे एक बात याद रखिएगा कि आलू जैसे ही गल जाए उनको फ़ौरन पानी से निकाल लीजिएगा ताकि पानी उसमें रह ना जाए और वो ड्राई से हों। आलूओं को उसके बाद आपने मैश कर लेना है, मैश भी अच्छी तरह से करना है ताकि इसमें आलू जो साबित ना रह जाएं। कोशिश कीजिएगा कि अच्छी तरह से मैश हो जाएं। उसके बाद मैंने तकरीबन 2 ब्रेस्ट पीस जो हैं वो मैंने बॉयल करके श्रेड करके इसमें डाले हैं और साथ ही मैंने इसमें तकरीबन हाफ़ बॉल जो है वो मैंने नूडल्स का डाला है। नूडल्स भी जो है वो बग़ैर स्पाइसेस के डालिएगा। इसमें मैं हाफ़ बाउल जो है मैंने गाजरों के डाले हैं, हाफ़ बाउल जो है वो मैं इसमें शिमला मिर्च ऐड कर रही हूँ और हाफ़ बाउल ही मैंने इसमें धनिया का डाला है और इनको मैं मिक्स करूँगी। मिक्स करने के बाद जो है मैं इसमें स्पाइसेस ऐड करूँगी। स्पाइसेस में सबसे पहले मैंने तकरीबन 1 से 1.5 टीस्पून जो है वो मैंने ब्लैक पेपर के डाले हैं। चूँकि मैंने पहले कम डाला था तो मैंने बाद में टेस्ट करने के बाद मैंने इसमें मज़ीद ऐड किया था। तो यहाँ मैंने तकरीबन 1.5 टीस्पून जो है वो मैंने ब्लैक पेपर के डाले थे। सॉल्ट 1 से 1.5 टीस्पून डालिएगा और आप अपने टेस्ट के मुताबिक इसको कम ज़्यादा कर लीजिएगा। मुझे जहाँ कम लगा तो मैंने वहाँ पे उसको डाल लिया था। उसके बाद मैंने इसमें तकरीबन 2 से 3 जो है टीस्पून जो है वो मैंने कॉर्नफ्लोर के मिक्स कर लिए थे। ये देखें नाज़रीन, मुझे कम लगा तो मैंने इसमें और ऐड कर लिया था। इसी तरह कॉर्नफ्लोर भी मुझे कम लग रहा था तो मैंने उसमें तकरीबन 1 टीस्पून और ऐड कर लिया था। तो आप अपने हिसाब से जब आपका बैटर लगे कि आपको इसमें कमी है कोई, तो आप इसमें ऐड कर लीजिएगा। अब मैंने इसकी बॉल्स बना ली थी। बॉल्स बनाने के बाद मैंने इसको उंगली से प्रेस करके इसमें मैंने चीज़ बार डाल ली थी। चीज़ कोशिश कीजिएगा कि क्यूब की शक्ल में हो ताकि ये अंदर अच्छी तरह से फोल्ड हो जाएं और बाहर ना निकल सकें। उसके ये मैंने 9 बॉल्स बना ली हैं। अब इसके बाद हम इसको फ्राई करेंगे। उससे पहले हमने इसको अंडे और ब्रेड क्रम्स में जो है अच्छी तरह कोटिंग करनी है। इस तरह कोटिंग करने के बाद हम इसको फ्राई करेंगे। चूल्हे की आंच जो है वो आपने बहुत ज़्यादा तेज़ नहीं रखनी है और इसके बाद ये हमारी बॉल्स तैयार हो गई हैं। ये देखें नाज़रीन, कितना खूबसूरत कलर आया है इनका। तो ये रेसिपी ज़रूर ट्राई कीजिएगा, इंशाल्लाह आपके बच्चों को बहुत पसंद आएगा और बार बार आपसे फरमाइश करेंगे। अपनी दुआओं में याद रखिएगा। प्लीज़ लाइक शेयर और सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा।